एक ग्लास पानी का पियो और सांस रोको, हिचकी चली जाएगी। पर हिचकी क्यों होती है, ये कभी सोचा है? जब कोई हमें याद करता है तब हिचकी आती है। मगर साइंटिफिक रिसर्च के बाद पता चला है कि हिकअप्स एक ऐसा फिनोमेनॉन है जो डायफ्राम की सडन स्पैज्म या मूवमेंट जिनको आप कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। डायफ्राम एक मसल होता है जो आपके चेस्ट को स्टमक एरिया से सेपरेट करता है और सांस लेने में इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। जब डायफ्राम में स्पैज्म होता है तो आपके वोकल कॉर्ड्स भी सडनली क्लोज होते हैं, जिससे हिक की साउंड आती है। बड़ा मील खाना, अल्कोहल या कार्बोनेटेड ड्रिंक्स पीना या फिर सडन एक्साइटमेंट एक्सपीरियंस करने से हिकअप्स हो सकते हैं। पर क्या इसका कोई क्योर है? हम आपको ये सीक्रेट बहुत जल्द बताएंगे। स्टे ट्यून्ड।